दादाजी, हमारी मुर्गी ने सोने के अंडे दिए हैं। दादाजी, दादाजी। क्या हुआ? दादा ये देखो, हमारी नई वाली मुर्गी ने सोने के अंडे दिए हैं। सोने के अंडे? हाँ। दिखा। हाँ यार। बेटा मुझे इग्नोर मत करना, मेरे प्रभु राम तुम्हारे सारे दुख दर्द दूर कर देंगे और तुम्हारी झोली खुशियों से भर देंगे। लेकिन तुमको भी एक काम करना होगा, इस वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, कमेंट में जय श्री राम लिखना होगा।